नमस्कार। सर्दी में खांसी जुकाम गले में खराश होने पर आयुर्वेदिक उपचार काफ़ी कारगर होते हैं। लेकिन छोटे बच्चों और बुजुर्गों के लिए खुराक की विधि अलग अलग होती है। तो हर उम्र के लिए ये उपाय बताएंगे हम आज आपको। 3 से 12 वर्ष के लिए बच्चे और को अगर खांसी जुकाम गले में खराश है तो आधे चम्मच शहद में 2-3 बूंदें अदरक का रस मिलाकर दिन में 2 बार दें। 1 साल से कम बच्चे को शहद ना दें। तुलसी, काली मिर्च, थोड़ी मिश्री से बना हल्का काढ़ा 3 से 4 चम्मच देने से जुकाम दूर होगा। आधा चम्मच गर्म घी में चुटकी भर काली मिर्च के सेवन से बंद नाक खुल जाती है। रात को हल्दी वाला दूध देने से जो गले की सूजन है वो शांत हो जाती है। 13 से 60 वर्ष के लिए सोने से पहले 1 चम्मच अदरक का रस, 1 चम्मच शहद, चुटकी भर काला मिर्च पाउडर मिलाकर खाने से खांसी कम होती है। 4 से 5 तुलसी की पत्तियाँ, दालचीनी, लौंग, काली मिर्च, अदरक और थोड़े गुड़ से बना काढ़ा जुकाम सिर दर्द में राहत देगा। मैं आपको बताना चाहूँगा दालचीनी जो है बहुत कम मात्रा में डालते हैं, 1 चुटकी से ज़्यादा नहीं डालते। दालचीनी डालने से पहले कृपया कंसल्ट कर लें और सोच समझ के दालचीनी को डालें आप। 60 वर्ष से ऊपर के हैं उनके लिए क्या है, अदरक, मुलैठी, दालचीनी और थोड़ी मिश्री की बनी चाय पिएं। इससे कफ जो है, बलगम जो है कम होगा। गुनगुने पानी में थोड़ा नमक मिलाकर दिन में 2 से 3 बार गरारे करने से सूजन और जो इन्फेक्शन है वो घटता है। और चुटकी भर हींग गुनगुने पानी से लेने से ठंड, गैस और शरीर की अकड़न कम होती है। अजवाइन की पोटली का हल्का सेक लेने से सीने में जमा जो कफ है, जो बलगम है, वो हल्का पड़ जाता है और निकल जाता है। अब हम एक बार फिर देख लेंगे कि कौन से उपाय कैसे हैं। बिल्कुल ढंग से फोकस कर दिया मैंने आपके लिए, ताकि आप आराम से इसको पढ़ सकें और देख सकें और कोई जो है शक की गुंजाइश ना रहे। मैंने सीधा न्यूज़पेपर से आपके लिए कंसंट्रेट कर दिया है इसको।